हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज का हमारा टॉपिक है कौन सा कफ सिरप कब इस्तेमाल करना चाहिए और बेस्ट कफ सिरप फॉर वेट कफ एंड ड्राई कफ। सबसे पहले बात करते हैं कि खांसी या कफ क्यों होता है। ये एक नेचुरल प्रोसेस है हमारे बॉडी का, जिसमें अगर हमारे सांस की नली में कोई फॉरेन पार्टिकल या म्यूकस वगैरह स्टिक हो गया जिसकी वजह से सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है, ऐसी कंडीशन में खांसी आती है। जो डस्ट पार्टिकल या फिर जो म्यूकस स्टिक हो गया है हमारे एयरवेज को, उसको बाहर करने में हेल्पफुल रहती है। अगर खांसी या कफ 1 या 2 वीक या इससे ज़्यादा है तो ये एक मेडिकल कंडीशन है। इसको दूर करने के लिए हमको मेडिकल हेल्प की ज़रूरत पड़ती है। कफ के 2 टाइप्स होते हैं। एक होता है वेट कफ यानी कि गीली खांसी या बलगमी खांसी, दूसरा होता है ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी। सबसे पहले बात करते हैं वेट कफ और प्रोडक्टिव कफ या गीली खांसी। इसके जो मुख्य कारण है वो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन। जब हमारा बॉडी बैक्टीरिया या वायरस से फाइट कर रहा होता है तब हमारा बॉडी एक्सेस अमाउंट में म्यूकस प्रोड्यूस करने लगता है ताकि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसको बॉडी के बाहर एक्सपेल किया जा सके। कफिंग या खांसी हमको जो एक्स्ट्रा म्यूकस बॉडी के अंदर फॉर्म हो गया है उसको बाहर निकालने में हेल्प करती है। बात करते हैं इसके कॉमन कॉजेज़ की, तो मोस्ट कॉमन कॉज है इसका बैक्टीरियल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन। दूसरा है ब्रोंकाइटिस, एस्थमा, सीओपीडी और निमोनिया वगैरह। वेट कफ में जनरली कॉम्बिनेशन मेडिसिन यूज़ की जाती है जिसमें है लियोसॉल्बिटामोल, एमरोक्सोल एंड गुआइफेनिसिन। लियोसॉल्बिटामोल ये एक ब्रोंकोडायलेटर है जो ब्रोंकाई को डायलेट करके इजी ब्रीथिंग में हेल्प करता है। दूसरा है एमरोक्सोल जो एक्स्ट्रा म्यूकस बॉडी के अंदर फॉर्म हो गया है उसको लिक्विफाई करके बॉडी के बाहर एक्सपेल करने में हेल्प करता है। दूसरा इसका एक एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी है। अगर लंग्स में या ब्रोंकाई या ट्रकिया में कहीं पर इन्फ्लामेशन हो गया है उसको भी ये कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तीसरा है गुआइफेनिसिन जो म्यूकस और बलगम वगैरह जो फॉर्म हो गया है लंग्स के अंदर उसको बाहर निकालने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। साथ ही जो कंजेशन हो गया है कोल्ड और फ्लू की वजह से उसको भी कम करने में हेल्पफुल है। आइए बात करते हैं इसके कुछ कॉमन और पॉपुलर ब्रांड की, जिसमें है एस्कोरिल एलएस जो ग्लेनमार्क का आता है। दूसरा है एस्थाकाइंड एलएस जो मैनकाइंड का आता है। तीसरा है अल्कॉफ एलएस जो कि अल्केम फार्मा का है। तीसरा है एमरोडिल एलएस। ये तीनों भी ब्रांड बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है और इसके अलावा भी बहुत सारे काफ़ी ब्रांड्स हैं इस कॉम्बिनेशन के अंदर जो कोई आप यूज़ कर सकते हैं। इसका जो डोज़ है वो है 5 ml, एडल्ट डोज 5 ml दिन में 2 से 3 मरतबा आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं ड्राई कफ या सूखी खांसी। इसके जो मुख्य कारण है वो है एलर्जी या बैक्टीरियल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन और तीसरा है एस्थमा वगैरह। ड्राई कफ में मोस्ट कॉमनली कॉम्बिनेशन मेडिसिन यूज़ की जाती है जिसमें है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, क्लोरफेनिरामाइन मिलिएट और फिनाइल्फ्रीन। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन ये एक एंटीटसिव मेडिसिन है यानी कफ को सप्रेस करती है, कफ को कम करती है। दूसरा जो इरिटेशन है थ्रोट में या फिर ब्रोंकाइल के अंदर इरिटेशन है उसको कम करने में हेल्पफुल है। दूसरा क्लोरफेनिरामाइन मिलिएट ये फर्स्ट जनरेशन एंटीहिस्टामिन है यानी कि ये एलर्जी को कम करने में हेल्पफुल है। जैसे कि अगर पेशेंट को आंखों से पानी जा रहा है, छींके आ रही है, रनी नोज़ है तो इसको कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तीसरी मेडिसिन है फिनाइल्फ्रीन जो किसी भी तरह का जो कंजेशन हो गया बॉडी में, चाहे वो नेज़ल कंजेशन वगैरह है, उसको कम करने में हेल्पफुल है। बात करते हैं इसके कुछ कॉमन और पॉपुलर ब्रांड्स की, जिसमें मोस्ट पॉपुलर ब्रांड है एस्कोरिल डी। दूसरा है जेडेक्स जो वर्कर्ट का आता है। तीसरा है अल्कॉफ डीएक्स अल्केम फार्मा का। चौथा है फेंसिडिल डीएक्स जो कि अबॉट फार्मा का आता है। और इसके अलावा भी काफ़ी सारे ब्रांड है जो आप मार्केट में इजीली अवेलेबल है और जो आप यूज़ कर सकते हैं। इसका जो एडल्ट डोज़ है वो है दिन में 5 ml 2 से 3 मरतबा। और जब भी ड्राई कफ की मेडिसिन ले उसके साथ में कोई भी एंटी एलर्जिक मेडिसिन ना ले, क्योंकि इसमें ऑलरेडी एंटी एलर्जिक मेडिसिन होती है। साथ ही इस मेडिसिन को 4 साल से कम उम्र के बच्चों को बिल्कुल भी ना दें। ये थी कुछ
कॉमन कफ सिरप जो जनरली वेट कफ में और ड्राई कफ में इस्तेमाल होती है। इसी तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।